हेलो दोस्त, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा अपने नाम का रिंगटोन कैसे बनाते हैं, वो भी बिना ऐप्स के। सबसे पहले आप कोई भी ब्राउज़र खोलिए। मैं ये खोल रहा हूँ यूसी। फिर उसके बाद गूगल आप खोलिए। गूगल में टाइप कीजिए जो भी आपका नाम है। मैं कर रहा हूँ सोनू रिंगटोन डाउनलोड। बस जो भी आपका नाम है उसके बाद रिंगटोन और डाउनलोड लिख दीजिए, फिर ओके कर दीजिए। यहाँ देखिए फर्स्ट नंबर पर आ गया है, इस पर डाउन सोनू नेम रिंगटोन, इसको क्लिक कीजिए। देखिए लिखा है क्लिक गो टू डाउनलोड पे, क्लिक कीजिए। यहाँ देखिए नीचे आ गया डाउनलोड। देखिए इसको डाउनलोड कर लीजिए, ये हो गया। आपको और एक दिखाते हैं। अब जो भी आपका नाम है उस नाम से आप आसानी से बना सकते हैं। फिलहाल ठीक है, राहुल, इसको सर्च करते हैं। देखिए ये भी आ गया फर्स्ट बार। इसको भी आप यहाँ पर गो टू पेज पर क्लिक कीजिए, फिर नीचे आइए, फिर यहाँ डाउनलोड है, इस पर आप क्लिक कीजिए। ये भी हो गया। देखिए एक और जो भी आपका नाम है प्रमोद, ठीक है, इसको भी दिखाते हैं। ये भी फर्स्ट नंबर पर आ गया। यहाँ देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए। डाउनलोड प्ले करके दिखाते हैं। चलिए यहाँ से हम दिखाते हैं प्ले करके। ठीक है, कहाँ गया, देख 3 गो किए, आ गया। प्रमोद जी प्लीज फोन उठाइए। ठीक है, इस तरह से आप अपने मोबाइल से अपने नाम का रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्त मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।